टू माय न्यू ब्लॉग्स आपण मानकु गीता ओडिया ब्लॉग रे बहुत सारा स्वागत। आमे एबे माँ तारा तारिणी मंदिर जीवा पई समस्ते रेडी होचु। मु ऑलरेडी रेडी हे सारछि, आयन अधा रेडी हेछि आ सब दीदी माने रेडी होचंती। सो चलंतु जीवा माँ को भेटिबा। रह एमती कोन होचु? हाय कदे गुड मॉर्निंग कह दे। आज तरफ जोश एनर्जी अछि तेरे से सो चलंतु चिप्पा। ना ना गरम नहीं, ठंडा ही गलान। एडे पी अल्प अल्प ही दिया आस्ते पी बोला ड्रेस रे पके। आया जीवा मंदिर रेडी सब चापिले जीवा। आमे मंदिर जीवा आगर मु आपण मानकु हम रहउछु से रूम टूर टे करूछि। आमे भी पहुँची सारीचु तारा तारिणी मंदिर रे, किंतु ऊपर मंदिर अच्छी आमे तले पहुँचीचु। एठू सब भोग किणिकी ऊपर को जीवु, ऊपर आ भोग मिलुनी एबे। नड़िया देचंती गोटे देचंती बा एटा चेंज करो से नड़िया काट दे दे। ताऊ तुम बाछी बात नहीं आसी सारचु। एबे तारा तारिणी मंदिर को पहुंची, ऊपर को जाइनु एबे बस रे जीवु। ओहो एडे खोला मेला लगे एटा लगे एठी। आ जाओ बेबो। हेलो दी हाय। हेलो आयन। हेलो आर्यन। हेलो सैम। यस हाय ई मॉर्निंग बस। हेलो तू तेरी मम्मी के पास बैठ। इधर बैठ। यस बैग इधर क्यों बैठा दिए? अच्छा मु तो अच्छी ना देखिबा पाई कोन अछि बैग रखी। बुकोड़ा केते कोइला एस नांडू हे गला तो चुटी काई रे काई एबे मंदिर को जीवा माता ताणी को दे देला चुटी। हां चलो रेडी स्टडी साचू जी माता तारिणी को दियो। हमें जाऊ छु माता तारिणी को बेटीवा पई।
दूर दियो हाथ नहीं जीव ये बाबा रे केमती खाउछन देखो दुईटा हाथ रे पूरा वेट पूजा सरला 5 मिनट पटे मंदिर भीतर बुलबू तापर बाहर बढ़िया लगे भल पूजा हो गला ये मंकी एमती बनाना देला को खाऊची दिया भाई आसा बेबी मंकी ता छोटा छुआ किते क्यूट लाग हला सरला एबे हमें बाहर रूम को 12टा हो गला सका आसचु बहुत लेट हो गला कि चलो भल कि पूजा है बढ़िया लगुच हे एवरीवन एबे आमे आसचु तारा तारिणी मंदिर पाखर गोटे सिद्ध भैरवी मंदिर थिला आगे थोड़े आसलु बहुत भल थिला सो एबे भी समस्ते आसचु बुलिबा पई किंतु एबे एटा रिपेयर होची आ थोड़े सो एमती देखा जाउची एठी फास्ट आमे जीवु जगन्नाथ भगवान को दर्शन करबा पई तापर जीवु भीतर ही सब भगवान को आपण दर्शन करि पारिबे देखंतु मु देखौची सब भगवान मान को मूर्ति एठी अछि
ଏଇଟା ଜଗନ୍ନାଥ ମନ୍ଦିରଟା ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଜଗନ୍ନାଥ ବଳଭଦ୍ର ସୁଭଦ୍ରାଙ୍କ ମୂର୍ତ୍ତି କେତେ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛି କିନ୍ତୁ ଭିତରେ ଏଲାଉ କରିବେନି ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ଅଧା ଦୂର ଗଲି ଆଉ କ୍ୟାମେରାଟା ବନ୍ଦ କରିଦେଲି। ତାପରେ ଆମେ ଏଠିକି ଯାଉଛୁ ଜଗନ୍ନାଥ ମନ୍ଦିର ପଛପଟରେ ହିଁ ଅଛନ୍ତି ସିଦ୍ଧ ଭୈରବୀ ମନ୍ଦିର ସେପଟରୁ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରିପାରିବେ ଏପଟରୁ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରିପାରିବେ। ତ ଆମେ ବ୍ୟାକ୍ ସାଇଡ଼୍ରୁ ଗଲୁ କାହିଁକିନା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ଜଗନ୍ନାଥ ମନ୍ଦିର ଦର୍ଶନ କଲୁ ଆମେ ଜାଣିନୁ କେଉଁ ପଟେ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରନ୍ତି ସୋ ଆମେ ପଛପଟରେ ଏଣ୍ଟ୍ରି କଲୁ। ଏପଟେ ଏଣ୍ଟ୍ରି ପାଇଁ ରିପେୟାର ହେଉଛି ମେ ବି ସେଥିପାଇଁ ଆମକୁ ଡ୍ରାଇଭରଟା ସେପଟରେ ହିଁ ଛାଡ଼ିଲା। ସୋ ଚାଲନ୍ତୁ ଯିବା ମା ସିଦ୍ଧ ଭୈରବୀଙ୍କୁ ଭେଟିବା। ସମସ୍ତେ ବହୁତ ମାନନ୍ତି ଏ ମନ୍ଦିରକୁ ବହୁତ ଭଲ କୁହନ୍ତି ଆଉ ମୋତେ ବି ବହୁତ ଭଲ ଲାଗିଲା ମନ୍ଦିରକୁ ଗଲା ପରେ। ଚିତ୍ତରଞ୍ଜନ